Hello students, welcome back. Students, now I'm going to start some questions from surface area and volume. The first question I've started from the cuboid, and the question is, the sum of length, breadth and height is of cuboid is 20 centimeter, right? So, and the length of his diagonal is 12 centimeter. We have to find the surface area of cuboid. It is a question. For this question, class, firstly, I'll write the formulas. Required formulas. The length of diagonal, the D stand for diagonal, length of diagonal is equal to L square, root L square plus B square plus H square. It is the length of diagonal. And in this question, the length of diagonal is given, it is 12 centimeter. Okay. And after this, the next thing is given, we have to find surface area of cuboid. Meaning is that surface area, the formula of surface area of cuboid is, surface area of cuboid is equal to 2lb plus bh plus hl. And the one thing is given, also given there, sum of length, breadth, height is 20 centimeter. So l plus b plus h is equal 20 centimeter. We have to find the surface area. Class, we will apply one formula here. First, I'll do one thing. The value of D is 12. I put it here. So 12 is equal root L square plus B square plus H square. And 144 is equal to L square plus B square plus H square. This value we will use here, okay? This let equation number one. And I said this question, one formula is L plus B plus H of whole square is equal to L square plus B square plus H square. 2 times of LB plus BH plus HL, right? It is the formula of, A plus B plus C of 4 square. By that formula, we expand this this result. Now we have this result. Now I am putting the value here. L plus B plus H is given, it is 20. So it is 20 of square. Okay. L square, B square, H square is equal to 144. This is 144 will come here. And 2 LB, BH and HL. BH and HL, which this all this the whole thing is to be find out. So it is 400 144 plus 2 times of LB, BH and LH. HL, what we say? It is 400 minus 144 to LB, BH and HL. What is this? Surface area of cuboid, okay. It is coming 256 centimeter square is equal to surface area of cuboid. And this thing which to be find, it is our required, this is our required answer. And now class, question over. After this class, I have started the cylinder here. And this assignment I have sent you today. So class, see, you see this is the right circular cylinder, okay? And the first is CSA, surface area of cylinder. And that is equal perimeter of this circle into height. And it is also mentioned here. Class, actually, koi bhi body, aapki uniform body, agar aapko mil rahi hai. Those uniform body mein jo aapka base hota hai. Agar aap us base ke perimeter se, ya uske circumference se, aap uske height ko multiply karenge, to aapka jo lateral surface area hai. ठीक है, यहाँ पर लेटर सरफेस एरिया कर्व सरफेस एरिया है, तो जो लेटर जो जो आपका लेटर सरफेस एरिया है, जो आपका कर्व सरफेस एरिया, वो फाइंड आउट होगा. ठीक है, जब आप एरिया ऑफ बेस को हाइट से मल्टीप्लाई करेंगे, देन यू विल गेट अ वॉल्यूम ऑफ होल बॉडी, तो फिर आपको वॉल्यूम मिलेगा. तो क्लास, इसका फॉर्मूला होगा सी एस ए इज 2πRH, ओके. एंड टोटल सर्फेस एरिया, टोटल सर्फेस एरिया मीन्स दिस कर्व सर्फेस एरिया प्लस दिस टू सर्कल्स, ओके, पाई आर स्क्वायर एंड पाई आर स्क्वायर. अब ऐड करेंगे, सो इट इज विच हैज कम हियर, 2 पाई आर एच प्लस 2 पाई आर स्क्वायर, 2 पाई आर कॉमन, 2 पाई आर प्लस एच प्लस आर. ठीक है, नेक्स्ट इज वॉल्यूम ऑफ सिलेंडर. द वे इज एरिया ऑफ बेस इनटू हाइट. एरिया ऑफ बेस इज पाई आर स्क्वायर. क्लासिक सर्किल है, एक्चुअली सर्किल में आप हाइट मल्टीप्लाई करेंगे तो आपका पाई आर स्क्वायर एच हो जाएगा. क्लास, नेक्स्ट पॉइंट है आपका हॉलो सिलेंडर. अब देखिए, यहां पर ये इन साइड से from inside it is hollow, and the internal radius is small r, external radius is capital R, and the height is h.
सो द वॉल्यूम इज, यहाँ पर भी वॉल्यूम का वे वही रहेगा, एरिया ऑफ बेस इनटू हाइट, ठीक है। अब यहाँ पर जो एरिया ऑफ बेस है वो आपकी रिंग फॉर्मड हो रहा है, जो रिंग है उसका एरिया होता है पाई आर स्क्वायर माइनस आर स्क्वायर इन टू एच, तो ये आपका हो गया वॉल्यूम ऑफ हॉलो सिलेंडर, एंड इट इज ऑल्सो इक्वल टू वॉल्यूम ऑफ मटेरियल, ठीक है ना, रिक्वायर्ड टू फॉर्म द हॉलो सिलेंडर। नेक्स्ट इज इनर कर्व सर्फेस एरिया टू पाई स्मॉल आर एच, आउटर कर्व सर्फेस एरिया टू पाई कैपिटल आर एच, ओके, एंड एरिया ऑफ अपर रिंग इज इक्वल टू एरिया ऑफ लोअर रिंग, दैट इज इक्वल पाई आर स्क्वायर माइनस आर स्क्वायर। टीएससी ऑफ सिलेंडर इज, वी हैव टू एड इन साइड कर्व सर्फेस एरिया, आउट साइड कर्व सर्फेस एरिया, एंड द अपर रिंग एंड द लोअर रिंग, ओके, लोअर रिंग। सो नाउ वी हैव, दिस इज द फॉर्मूला, इट इज द रिक्वायर्ड एक्सप्रेशन फॉर टोटल सर्फेस एरिया ऑफ सिलेंडर, ओके क्लास, ऑफ होलो सिलेंडर। आफ्टर दिस क्लास फॉर द क्वेश्चन आई हैव सेंट यू, एंड आई एम गोइंग टू सॉल्व देम, ओके। नाउ क्लास द फर्स्ट प्रॉब्लम, इन दिस क्वेश्चन द रेडियस इज 14 सेंटीमीटर एंड द हाइट इज 30 सेंटीमीटर, एंड वी हैव टू फाइंड सी एस ए, मीन्स कर्व सर्फेस एरिया, द शॉर्ट फॉर्म इज सी एस ए, ओके, कर्व सर्फेस एरिया सी एस ए, एंड द रिजल्ट इज 2 पाई स्मॉल आर एच, 2 एंड द पाई इज 22/7, मीन्स वी यूज द वैल्यू ऑफ पाई इज 22/7 अनलेस एनी वैल्यू इज स्टेटेड, ओके। इफ एनी वैल्यू इज गिवन द, फॉर एग्जाम्पल इफ द इफ गिवन इन द क्वेश्चन पाई इज इक्वल 3.14, सो वी विल यूज 3 पाई इज इक्वल 3.14, राइट, अनलेस अदरवाइज वी यूज पाई इज इक्वल 22/7। क्लास रेडियस इज 14 एंड द हाइट इज 30, ओके, वन द टू द, एंड ऑन मल्टीप्लाइंग 2 × 22 × 2 × 30, सो वी विल गेट द वैल्यू इज 2640 सेंटीमीटर स्क्वायर, ओके क्लास। एक चीज मैं आपको यहाँ पर लर्न कराना चाहता हूँ, देखिए क्लास, एक होता है पैरीमीटर, ठीक है, जो आपका पैरीमीटर है, व्हाट इज पैरीमीटर, पहले बात तो आप जाने कि व्हाट इज पैरीमीटर, होता क्या है। पैरीमीटर इज द लेंथ ऑफ बाउंड्री इज पैरीमीटर, पैरी मीन्स बाउंड्री, मीटर मीन्स मेजरमेंट, ओके, सो इट इज द लेंथ ऑफ बाउंड्री इज पैरीमीटर। सर्कमफ्रेंस हम वर्ड यूज करते हैं, वो भी लेंथ ऑफ बाउंड्री होता है बट इन सर्किल होता है वो, ठीक है, एंड एरिया इट इज अ रीजन बाउंडेड बाय बिटवीन एनी टू सर्फ बिटवीन एनी टू डायमेंशन, ठीक है, तो वो जो एरिया रीजन होगा उसका आप बोलेंगे एरिया। ये बॉडीज का सर्फेस का एरिया तो उसका बोला आप बोलते हैं सर्फेस एरिया, ओके क्लास। एक्चुअली जो पैरीमीटर है ये आपका 1D है, ठीक है ना, ये 1 डायमेंशन है क्योंकि खाली इसमें लेंथ है ना, सो इट इज 1 डायमेंशन 1D। तो इसके जो यूनिट्स होते हैं वो आपके होंगे सेंटीमीटर में, मीटर में, एंड किलोमीटर में, एंड सो ऑन, ठीक है, बिकॉज इट इज 1 डायमेंशन। अच्छा, अब जहाँ बात आती है एरिया की, एरिया फॉर्म होता है 2D से, 2 डायमेंशन से, इट इज फॉर्म बाय 2D। तो यहाँ पर जो इसके यूनिट्स होते हैं, इसके यूनिट्स और भी होते हैं, सेंटीमीटर स्क्वायर, किलोमीटर स्क्वायर, मीटर स्क्वायर, एंड आर एंड एकड़ और हेक्टर, दिस आर ऑल्सो द यूनिट्स ऑफ एरिया, ठीक है। तो बट यूजुअली हम लोग यहाँ पर मीटर स्क्वायर और सेंटीमीटर स्क्वायर या किलोमीटर स्क्वायर हम लोग यूज करते हैं, यहाँ पे क्या स्मॉल के होगा, ठीक है, इट इज ए स्मॉल के। जो यूनिट्स किसी नेम पर प्लेस है, जैसे कि न्यूटन है, वॉट है, उसको हम सिंबल यूज करते हैं कैपिटल लेटर से, और जो यूनिट जैसे कि मीटर है, सेंटीमीटर है, किसी के नेम पर नहीं है तो हम उसको स्मॉल लेटर से यूज करते हैं। नेक्स्ट इसके बाद आता है वॉल्यूम। वॉल्यूम क्लास आपका जो है, वॉल्यूम आपको 3D फिगर है, ठीक है, 3D फिगर में आप वॉल्यूम फाइंड करते हैं, 2D फिगर में आप एरिया फाइंड करते हैं, 1D फिगर में आप पेरीमीटर या आप सर्कमफ्रेंस फाइंड करते हैं। तो यहाँ पर जो यूनिट्स होती हैं वो आपकी होती हैं मीटर क्यूब, सेंटीमीटर क्यूब, राइट, लीटर भी इसका यूनिट होती है क्लास, ओके, एंड इवन आपका नेक्स्ट आपका आता है किलोमीटर क्यूब, एंड सो ऑन। क्लास ये थोड़े से कॉन्सेप्ट थे आपको, यूनिट वाइज आपको लर्न होना चाहिए कि हम कहाँ पर कौन से यूनिट हम लेंगे, ठीक है क्लास। ये आपका सी एस ए आ गया। अब क्लास सी एस ए के बाद हम नेक्स्ट, इसमें नेक्स्ट प्रॉब्लम वो है टी एस ए, आप फाइंड करना है टोटल सर्फेस एरिया। टोटल सर्फेस एरिया में हम फॉर्मूला अप्लाई करेंगे, तो टी एस ए ऑफ सिलेंडर, राइट सर्कुलर सिलेंडर इज
फॉर्मूला क्लास होता है इसका 2 पाई आर एंड आर प्लस एच, ठीक है, ये फॉर्मूला आपका है। पुट पुट द वैल्यू, आर इज 14, इट इज 14 प्लस एंड एच इज 30, वन जा टू जा, टू टू जा फोर, फोर इंटू 22, फोर टू जा एट, फोर टू जा एट प्लस 30 इंटू 14, इट इज 44। ओके, जब आप इन दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे क्लास तो आपका वैल्यू आएगा 3872 सेंटीमीटर स्क्वायर, इट इज टी एस ए, टोटल सर्फेस एरिया, ठीक है। अच्छा, अब इवन क्लास हम लोग जैसे आपको सी एस ए गिवन है, सी एस ए आपका होता है 2 पाई आर एच, ठीक है, और ये आपका टी एस ए, टी एस ए में क्या ऐड होता है, 2 पाई आर एच, थोड़ा सा आप अंडरस्टैंड करिए इसको, 2 पाई आर एच में अगर आप पाई आर स्क्वायर और पाई आर स्क्वायर अगर आप ऐड करते हैं तो क्या बनता है, तो ये बन जाता है टी एस ए, ठीक है। तो जैसे कि आप देखिए यहाँ पर 2 पाई आर एच, फॉर एग्जाम्पल हमने आपको ये दो वैल्यूज दे दी, एन एफ आई से यू फाइंड, और हमने कुछ भी नहीं दिया आपको, खाली मैंने आपको सी एस ए दे दिया, टी एस ए दे दिया, मैंने आपसे कहा फाइंड द वैल्यू ऑफ एरिया ऑफ बेस ऑफ सिलेंडर, ठीक है, मतलब जो आपका सिलेंडर फॉर्म्ड हो रहा है, इस सिलेंडर में क्लास आपको ये जो आपका बेस है आपको इसका एरिया आपको फाइंड करना है। तो जब आप टी एस ए को सी एस ए जब आप माइनस करेंगे तो क्या आएगा, तो आपका 2 पाई आर स्क्वायर, 2 टाइम्स ऑफ पाई आर स्क्वायर आपको मिलेगा, और जो आपको डिफरेंस आएगा, जो उस डिफरेंस जब आप 2 से डिवाइड करेंगे तो आपको मिलेगा पाई आर स्क्वायर, और जो पाई आर स्क्वायर होगा वो आपका होगा एरिया ऑफ बेस। ओके, तो क्लास ये भी कुछ इक्वेशंस फॉर्म में आपके क्वेश्चंस आते हैं, ठीक है। अब नेक्स्ट क्लास आपको फाइंड करना है वॉल्यूम, तो वॉल्यूम इज वॉल्यूम ऑफ सिलेंडर, क्लास इसमें फॉर्मूला है आपका पाई आर स्क्वायर एच, जैसे आप वहां से अगर आप पाई आर स्क्वायर फाइंड कर लेते हैं तो यहाँ पर है आपका पाई आर स्क्वायर एच, पाई आर स्क्वायर इंटू एच, तो 22 इंटू 14 इंटू 2 इंटू 30, क्लास सिंपल कैलकुलेशन आप कर सकते हैं, एंड द वैल्यू कमिंग 18480 सेंटीमीटर क्यूब। ओके, क्लास इट दिस इज द रिक्वायर्ड वैल्यू। क्लास द सेकेंड प्रॉब्लम इज द इंटरनल रेडियस ऑफ पाइप इज 2.5 सेंटीमीटर, हाउ मच वाटर होल्ड्स इन 10 मीटर लेंथ ऑफ पाइप एंड टेक द पाई इज 3.14। ओके, तो क्लास हम लेट करते हैं कि फॉर एग्जाम्पल ये एक आपका पाइप है, इसको हम हॉरिजॉन्टली भी हम ड्रॉ कर सकते हैं, क्लास ये आपका पाइप है, इसमें जो आपका इंटरनल रेडियस है स्मॉल आर, एंड गिवन द स्मॉल आर इज 2.5 सेंटीमीटर, राइट, और जो आप क्लास आपको जो लेंथ ऑफ पाइप है द हाइट मींस, तो जो आपका हाइट हो जाएगा, हाइट इज 10 मीटर, ठीक है, 10 मीटर को आप सेंटीमीटर में चेंज करेंगे, इट इज मीटर, तो इट इज 10 इंटू 100, इट इज सेंटीमीटर, इट इज 1000 सेंटीमीटर, ये आपका हाइट हो गया। वी हैव टू फाइंड द हाउ मच वाटर होल्ड्स इन 10 मीटर लेंथ, मीनिंग इज दैट हमको फाइंड करना है वॉल्यूम, तो वॉल्यूम ऑफ वाटर होल्ड इन 10 मीटर ऑफ पाइप दैट इज इक्वल टू 10 मीटर लेंथ ऑफ पाइप इज इक्वल पाई आर स्क्वायर एच, हम फॉर्मूला क्लास यूज करेंगे, इट इज पाई आर स्क्वायर एच, ठीक है, यहाँ पाई आपको लेना है 3.14 एंड 2.5 ऑफ होल स्क्वायर एंड इनटू हाइट इज 1000। ओके, तो क्लास यहाँ पर आपको आ जाएगा 3.14 इंटू 2.5 का आप स्क्वायर करेंगे तो 25 का स्क्वायर होता है 625, और 2 डेसिमल्स आप लगा देंगे तो आपको हो जाएगा 6.25, ओके, इंटू 1000। तो क्लास जो इसकी जो वैल्यू आएगी वो आपकी आएगी सेंटीमीटर क्यूब में, एंड द वैल्यू कमिंग 19625 सेंटीमीटर क्यूब, ठीक है। प्लस यहाँ पर एक कन्वर्जन आपको लर्न करना है, एंड द कन्वर्जन इज 1 मीटर इज 1000 सेंटीमीटर क्यूब, ठीक है। तो अगर आप इसको चेंज करें तो क्या करेंगे, 1000 से इसको आप डिवाइड करेंगे, सो इट इज 19625 अपॉन 1000, सो आपका आंसर आ जाएगा लीटर में, सो 19.625 लीटर, क्लास दिस इज द रिक्वायर्ड वैल्यू। क्लास इन क्वेश्चन नंबर 3, द क्वेश्चन इज आस्किंग इन अ सिलेंडर रेडियस इज डबल्ड एंड द हाइट इज हाफ, व्हाट इज द न्यू सीएसए, कर्व सरफेस एरिया, राइट।
सो क्लास सर, हम इसको स्टार्ट ऐसे करेंगे. लेट द जो उसकी ओरिजिनल रेडियस है और जो उसकी जो ओरिजिनल हाइट है. सो द ओरिजिनल रेडियस इज आर, हम लेट कर लेते हैं, इट इज आर, एंड द ओरिजिनल हाइट इज एच, स्मॉल एच. सो क्लास, जो आपका न्यू कंडीशन है विच इज सेइंग द रेडियस इज डबल, ओके. सो द न्यू रेडियस आप लेट करते हैं कैपिटल आर से, इट इज 2 आर, पहले की रेडियस की डबल है, ठीक है. और नेक्स्ट है आपका हाइट, तो जो आपकी न्यू हाइट हम ले रहे हैं उसको हम लेटर यूज करते हैं कैपिटल एच, और इट इज एच बाय 2, ये पहले से हाफ हुई है, ठीक है. अब आपको क्लास फाइंड करना है न्यू सी एस ए, तो जो आपका न्यू सी एस ए होगा, कर सर फॉर्मूला क्लास वही होगा, 2 पाई आर एच, 2 पाई आर इज 2 आर एंड एच इज एच बाई 2, 2 एंड 2 कैंसिल, आंसर कमिंग 2 पाई आर एच, ओके. तो बस यहाँ से प्रूफ क्या हो रहा है कि अगर आप किसी भी सिलेंडर में उसका आप रेडियस इफ यू डू डू इट डबल्ड एंड द हाइट इज बीइंग हियर हाफ, सो द सी एस ए विल बी सेम, सी एस ए की वैल्यू में उसकी मैग्नीट्यूड में कोई चेंज नहीं आएगा, राइट. तो क्लास ये प्रूव दैट में प्रॉब्लम भी आ सकती है इफ द रेडियस इज डबल एंड द हाइट इज हाफ, सो व्हाट इज द न्यू एंड द न्यू सी एस ए रिमेन अनचेंज, सो ये क्वेश्चन आपका आ सकता है देन प्रूव दैट में. तो इसको आप इस तरह से करेंगे, और आपको जो न्यू सी एस ए वो आपका आ रहा है 2 पाई आर एच, ठीक है. और जो हमारा इनिशियल जो जो हमारा ओरिजिनल जो हमारा सी एस ए होगा वो भी आपका होगा 2 पाई आर एच, राइट. दोनों की वैल्यू सेम है, ओके क्लास. सो नाउ क्लास क्वेश्चन ओवर. क्वेश्चन नंबर 4, द रेडियस ऑफ टू सिलेंडर आर इन द रेशियो 2:3 एंड देयर हाइट आर इन द रेशियो 5:3 एंड वी हैव टू फाइंड द रेशियो ऑफ देयर वॉल्यूम, ओके. तो क्लास हमको V1/V2 फाइंड आउट करना है. तो हम यहाँ पर पहले V1 आपका होगा पाई R1² H1 एंड V2 इज पाई R2² एंड H2, ठीक है. जब हम इसमें V1/V2 करेंगे सो द पाई R1² H1 एंड पाई R2² एंड H2, पाई इन पाई हैज कैंसिल, हम इसको लिख सकते हैं R1/R2 ऑफ होल स्क्वायर इनटू H1/H2, ठीक है. नाउ वी हैव गिवन इन द क्वेश्चन R1:R2, R1/R2 की क्लास वैल्यू दिया है 2:3 एंड H1:H2 वैल्यू इज 5:3, ठीक है. इन दोनों वैल्यू को हम यहाँ पर प्लेस करेंगे, सो V1/V2 इज इट इज 2/3 और 4² हो गया, एंड H1/H2 इज 5/3, सो 2 × 2 × 5 अपॉन 3 × 3 × 3, ठीक है. क्लास में कुछ कैंसिल नहीं होगा, 4 × 5 = 20 एंड 3³ = 27, इट इज द रिक्वायर्ड वैल्यू. क्लास क्वेश्चन नंबर 8, द हाइट ऑफ राइट सर्कुलर सिलेंडर विद लेटरल सरफेस एरिया विच इज 792 इज 21 सेंटीमीटर. सो क्लास व्हाट द पार्ट इज गिवन हियर, लेटरल सरफेस एरिया मीन्स सी एस ए, राइट. तो कर्व सरफेस एरिया ऑफ सिलेंडर, कर्व सरफेस एरिया जो गिवन है क्लास का, इट इज 792 एंड द हाइट इज 21, ठीक है ना. कैसे हम इन दोनों की हेल्प से डायमीटर फाइंड, डायमीटर मीन्स 2 आर, डायमीटर इज इक्वल हमको 2 आर फाइंड करना है, ठीक है. तो क्लास सी एस ए आपका होता है 2 पाई आर एच इज इक्वल टू 792, आपको सी एस ए की वैल्यू गिवन है इट इज कमिंग्स टू 292, आपको फाइंड करना है 2 आर, ठीक है. पाई की वैल्यू है 22/7 एंड द हाइट इज 21, हाइट क्लास यहाँ पर गिवन है 21, मैंने प्लेस किया, इट इज इक्वल 792. 1 × 3 = 2 आर मीन्स डायमीटर 2 आर इज इक्वल 792 अपॉन 22 × 3, ओके. क्लास ये 3 का डिविजिबल है, 3 + 2 = 9, 9 + 9 18 हो गया, तो ये 18 3 का डिविजिबल होता है, तो 3 से डिवाइड हो जाएगा, 2 = 6, 1 × 3 = 18 एंड 1 × 3 = 4, ठीक है. ये क्लास 11 से हो जाएगा, 11 2 एंड 11
11 टूज आर एंड 4 11 फोर आर, 2 वन्स आर 2 12 आर। तो प्लस जो आपका डायमीटर है, मीन्स डायमीटर मीन्स 2 आर विच इज कमिंग 12 सेंटीमीटर, दिस इज द रिक्वायर्ड वैल्यू। ओके क्लास, एक्चुअली मैं आपको एक बात एक्सप्लेन करना चाहता हूँ। मेंजुरेशन के अंदर क्लास आपको इसमें जो जैसे कि जो भी आपका फिगर है उस फिगर के अंदर जो फैक्टर है, फैक्टर मीन जैसे कि आपने सिलेंडर लिया, सिलेंडर के अंदर प्लस आपको एक रेडियस है और एक हाइट है। एनी हाउ आपको आर एच पे कंट्रोल लाना है कि आप क्वेश्चन कुछ भी दिया है आपको आर एच फाइंड आउट करना है। अगर आपको इफ़ यू हैव आर एन एच रेडियस एंड एंड हाइट ऑफ सिलेंडर देन यू कैन फाइंड एनी वैल्यू फ्रॉम दिस फ्रॉम दैट प्रॉब्लम। अगर वॉल्यूम फाइंड करना है आपको, सी एस ए फाइंड करना है, टी एस ए फाइंड करना है एंड एनी थिंग, ठीक है, तो उसको आप इजिली फाइंड आउट कर सकते हैं अगर आपके पास आर एच है। तो हम लोग जो फोकस करते हैं वो ये करते हैं कि हम अपनी इक्वेशन से, अपने क्वेश्चन की हेल्प से आर एच को हम फाइंड आउट कर लें। अब ये हम चेक करना पड़ेगा वेदर इट इज़ गिवन और नॉट एंड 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 सो ऑन, ठीक है। तो क्लास ये हमारी थोड़ी सी वर्किंग होती है, बहुत मैं सिंपल बात आपको बता रहा हूँ, ये आपको ऑलरेडी पता भी होगी, ठीक है। क्लास यहाँ पर डायमीटर ऑफ बेस इज कमिंग 12 सेंटीमीटर, दिस इज द रिक्वायर्ड आंसर। अच्छा क्लास एक चीज़ और आपको ध्यान रखना है, आपको एग्जाम जब क्वेश्चन करेंगे तो एग्जाम में आपको डी इज इक्वल टू नहीं लिखना, बल्कि यहाँ पर आपको लिखना है डायमीटर ऑफ बेस जो क्लास क्वेश्चन होगा। यहाँ पर क्वेश्चन है डायमीटर ऑफ बेस, ठीक है ना, फाइंड डायमीटर ऑफ बेस, तो यहाँ पर मैं लिखूंगा डायमीटर ऑफ बेस। अब यहाँ पर आप इक्वल कर दें या आप इस कर दें, बोथ हैविंग द सेम मीनिंग इज, और यहाँ पर आंसर एक्चुअली आप यहाँ मेंशन करिए, इट इज द आंसर। ओके क्लास, दिस इज द रिक्वायर्ड वैल्यू। ओके क्लास, रेस्ट ऑफ द प्रॉब्लम्स विच वी विल डू इन द नेक्स्ट टर्न, ओके, एंड आफ्टर सिलेंडर वी विल स्टार्ट द न्यू टॉपिक कोन। ओके क्लास, गुड बाय, टेक केयर।